Hi everybody. Hi. Hi. पीछे हो यार. उधर. एक तो ये है, इधर कम है, ये कम है, ठीक है पहले. दूसरी अस्सी है. 10. ये ठीक है. ये ठीक है ना. चलिए पहले इसको ठीक करते हैं. 10. नहीं ये डर वो थोड़ा हाँ चला जा. सर मैंने बोला ही वो तो अभी आपने बोला, मैंने बोला कि नहीं. मैंने तो इसको चीटी बोला खाली बस. क्या करूं? काम होगा. काम मैंने उसको नीचे मिला रखा है. पहले तो मैंने जब ऐसा दबाया था तो काम हो गया. बस इतना काम है. तब से एकदम जस्ट लंबी सांस लेके छोड़ देना. इधर थोड़ा और कम. खड़े काम पे आप रखिए. कितनी देर का रहता है? 150 किलोमीटर का आता पानी. कोई यहाँ रुकना कैसे नहीं करना है यहाँ रुकना आपको. अरे वो 40% भूल जाओ. डीएलएम में
कोई बात जब भी नहीं कभी मिलेंगे तब ऐसा आप मुझे मैसेज कर देना डिसाइड करें कि हाँ करनी है इसको भी उन्हें ओके ब्रो ओके मूवी नहीं देखता ये वाला मूवी देखता है with bosses. थैंक यू बस छोटा सा थैंक यू खाने देखो जोर से बोलो खाने देखो अरे वो जेंट्स के करते तो आई लव यू बोलते हैं तुम तो बोलता नहीं जो आई लड़कियों को तो बोल के बात करो वो उसको तो ठीक है ओके मैम ये पेज बड़ा काम कर रहे हैं या ठीक है और वो नाइस ठीक लेट इन टॉवल लगा अरे वो टॉवल ना इस सेट काम करना सुनो ना मेरे तेरे खाने पर कुश्ती लड़ो समझ में आएगा मैं तो गरम कर पसीना पसीना चलो यार बंद कर दे भाई ठीक है कमरा ठीक कर रहा हूँ ठीक है पूरा बॉडी लेफ्ट बॉडी में है डन तो सर कल इसकी मम्मी भी आ रही है कल इसकी मम्मी और सिस्टर भी आ रही है के ये लोकल है ना के अरे बुढ़ा कहाँ गया अरे मैंने बोला होगा झुट्टा उठा तो करो कहाँ गया पर्दा भूत पकड़ लिया भूत पकड़ लिया अच्छा नीला नीला डन हो गया घंटा पर खड़े रहो चाहे महीना पर खड़े रहो पकड़ भाई नमस्कार भाई मामा बोलो आई लव यू बोलो आई लव यू आपने तो बोले तो बोलेंगे वही मैंने बोला आप देख लो मिला आज है इसीलिए मैं नहीं बोलवा था एक हैदराबाद
एक पंजाबी लेडी थी, ऑलमोस्ट होगी 72 ईयर। ऐसे पकड़ा, लटका, बोला बोला दर्द करो आई भी बोलवा। हम लोग का उस दिन का पूरा खाना, हम लोग के चॉकलेट, आइसक्रीम, क्या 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 खाया था क्या? बोला लगी समझ गई। बुलाया उसको यार, जाओ ना, उसको बाजी को बुलाओ, ढीला करो। बोलो बुला रहे हैं, पेशेंट वेट कर रहा है, सब लोग पेशेंट वेट कर रहे हैं। वो कब से लेटे हुए, उनका बीपी बराबर हो जाएगा, फिर हाई हो जाएगा, घबराओ। दोनों घुटना पर गया, दोनों घुटना गया था। फील नहीं हुआ कभी आपको, बट उसमें मिसअलाइनमेंट था, तभी काटता था, उल्टा हो गया। अभी आएगा ना, दाढ़ी वाला सफेद वाला, ठीक है, ऐसे बोलूँगा। ये 7 बजे बाद में फिर कुछ दिखता नहीं। अभी ऐसी अवस्था हो जाती है, बस ऐसे आगे से कर रहे हैं, कहाँ चले गए। ढीला करना है। हाथ नीचे कर लीजिए। ढीला करिए। तो लंबी सांस लेके छोड़िए। लंबी सांस लेके छोड़िए। नीचे हाथ रख दीजिए। लंबी सांस लीजिएगा। अयो मामा, अरे तारे चढ़ाई में नहीं। लंबी सांस लेके छोड़िए।
सांस लेके छोड़ो करता सीधा ऐसे ही करते हो। सीधा तो सीधा लंबे हाथ सांस लीजिए पेट से छाती से नहीं Relax है। थोड़ी थोड़ी आराम से नॉर्मल सांस हाँ लीजिए नॉर्मल सांस लीजिए ये तो ऐसे टक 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 पूरी रीढ़ की हड्डी खुली पीछे कहाँ तक हम लोग कहाँ तक सांस लीजिए लंबे लंबे सर को हल्का कितना गिरा आपको? सांस लीजिए सीधा किया वो तो मैंने बोला बैक बाकी है ना वो भी चला जाता है लंबा सांस लो। सांस लीजिए लंबी लंबी धीरे धीरे छोड़िए और टाइम लगता है धीमे धीमे जीवन आता है ठीक है ऊपर मेन चीज मिला था रिबूट हुआ है ना कंप्यूटर अभी अभी बॉडी सर कुछ सुनते क्या कर सकते हो गला पुल होता है तो सर पे भी आता है उसका भी इलाज करेंगे 2 दिन कल नॉर्मल हो जाएगा तो नॉर्मल हो जाएगा रिलैक्स लंबी सांस से छोड़िए गला जब पुल होता है ना तो उसका इम्पैक्ट आता है ठीक कर जब गला सारा पुल होता है ना तो उसका इम्पैक्ट आता है यहाँ पे गला पे पूरी रीढ़ की हड्डी खुली थी टक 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 करके हो गया? हेडेक हो सकती है हेडेक जो होता है कभी नोजिया भी आता है उसकी चिंता कभी होगी नहीं जब नॉर्मल है उठ के बैठिए जब रिलैक्स होगा तो बताता टूटिएगा ठीक है ये भी बड़ा परेशानी है आपको नहीं इधर छोटी बॉडी को ढीला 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 टाइट करो थोड़ा ऐसे यहाँ तक डाउन ठीक है C1 C2 को खुलाया है ठीक है पहले तो ऐसे लगाएं करो यहाँ ऐसे आप ऐसे भी बैठे हो? हाँ C2 में हाँ C2 C2 को दो उठा के कर सकते हो C2 को करना है C2 रूट लगा दे जल्द से चला
ये जब फेस डाउन अभी करते हैं इसके बाद आपकी सेकंड like those streets are mind जरा करते वीडियो से खास तो मसाज करें हाँ जी असल में वो उसको जैसे वो घुटनों को दिखाना है एक्सरे घुटने एक्सरे गुलाबी साहब उसके बाद पीछे से एक्शन देना पड़ा ऐसे बैठ के बताओ लेग का ऐसे उठ करो इसी में ऐसे उठ करो लेग का अपने हाथ से करो आगे की तरफ दवाई लाइट कराना बहुत लाइट अभी सब सीधा सीख भी लेना चिंता नहीं करना ये जो गला में पुल करते हैं ना इसका इम्पैक्ट आता है क्योंकि सम टाइम जब ये पुल होती है ना तो उसका इम्पैक्ट आने के कारण हेडेक भी होता है किसी को वोमिटिंग होती है ऊपर से सब करने दो यहाँ छाती मारते हैं छाती पे हाथ करते हैं पीछे करते हैं छाती मारते हैं चलो पहले मुड़ी में इधर की तरफ हमारे हाथ को रखिए हो गया दो साइड हो गया अगर सर्वाइकल से भी आगे खत्म हो जाता है अगर सर्वाइकल से ये प्रॉब्लम आगे खत्म हो जाएगी और नीचे को बैठो आराम से घुटने जा दर्द कर रहा है पैर को ठीक से दर्द हो रहा है आप पुश लगाओ टॉवल लगाओ हाथ टूटी जाती है आप कैसे काट भी रखा कर जरा हाइट भी जाता है ना तुम्हारे हाइट में तो लोग क्या करें बताओ गलत तो नहीं हो रहा ठीक है लंबी सांस से छोड़िए छाती पे हाथ पेट पे हाथ रखिए हाथ पेट रखिए तो कुछ ना लंबी सांस से छोड़िए आराम आराम से
डबल फोड़ दिया मैंने। उठाइए कमर। जीवन में धीमे धीमे वापस आए नीचे। ये खुला, हड्डी खुला, टक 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 टक, रीढ़ की हड्डी खुली। रीढ़ की हड्डी में कुछ खुला हुआ दिखा, पुल मिला। अच्छा, ऐसा भी होता है क्या? आ जाएगा। आ जाएगा थोड़ी देर वापस। ओके, उल्टा लिखिए। जो एक्सरसाइजेस कोई रिकॉर्ड करिए, जो एक्सरसाइजेस बहुत जरूरी होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ करना बहुत जरूरी है। क्योंकि हम लोगों ने जो किया है ना, ये कुछ नहीं, सिंपल सिर्फ अलाइनमेंट ही हुआ है और डीकम्प्रेशन हुआ है। अब इसको मेंटेन रखने के लिए वो मसल्स जो रिस्पॉन्सिबल है, उसको मैं एक्सरसाइज बता रहा हूँ, जो उन मसल्स को स्ट्रेंथ देंगी, दोबारा ये कोलैप्स न करें। ठीक हो जाना अच्छा नहीं है, ठीक होकर लॉन्ग टर्म ठीक करना अच्छा है। ठीक है, अभी जो बैक की हड्डी, इसमें आपको पीछे से टक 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 खुला फील हुआ था। हाँ, कुछ नहीं हुआ था, तो आप सबर करो, फील नहीं फील हुआ। फिर से कर, वो खुलना जरूरी है। नहीं हुआ ना, नहीं हुआ, दो बार फिर से कर। सीधा होकर इसको अल्टरनेट 2 मैक्सिमम हाइट 3 कम 4 5 6 मैक्सिमम हाइट 7 8 9 10। इतने दूर में स्ट्रेन आया होगा। जब ये करते सिर्फ आप मैंने हाथ में सिर्फ इतना स्ट्रेन आया। ठीक है, अभी करना है, लेकिन इसका मैंने किया है, इस हाथ को अभी पीछे नहीं रख सकते, अदरवाइज इसको यहाँ पे रख के हाथ को नीचे एकदम खींच करते हैं। ठीक है, अब यहाँ यहीं पे रख के करेंगे। ठीक है, आगे से उठने कोशिश करिए। मैम मैक्सिमम हाइट 1 कम ऑन 2 3 4 5 6 7 up 8 हाँ दर्द थोड़ी 9 10 बस ये दो एक्सरसाइज आपको। ठीक है, और जो नेक की बताई है, जो अभी बताई ना उन्होंने की है ना, आपको करना अपने आप हाथ रखना है। ठीक है, आगे 10 टाइम पीछे रखेंगे, पीछे 10 टाइम अल्टरनेट 1 by 1 10 इधर 1 2 3 10। ठीक है, कोशिश करेंगे ऐसे हाथ रखेंगे, ये 4 फिंगर है ना, 4 फिंगर से नीचे दाढ़ी ना जाए। ठीक है, चाहे आप मोबाइल, चाहे आप पढ़ें, चाहे आप स्टिचिंग करें, खाना बनाए, कोशिश करें ये 4 फिंगर से नीचे जाए। इतने में काम करें, इतने में ये दाढ़ी यहाँ टच कर, ये स्पेशली आप। और इन एक्सरसाइज को फर्स्ट वीक में 10-10 बार, सेकंड वीक में 15-15, थर्ड वीक में 20 एंड फोर्थ वीक में 24 रिपीटिशन करना है। जिस दिन आप 24 रिपीटिशन पहुँच जाएंगे, इस 24 रिपीटिशन को आप करते रहिए, मुश्किल से 3 मिनट लगेगा। 1 मिनट में 60 सेकंड होता है, 20-20 करेंगे तो 40 सेकंड का, 1 मिनट भी नहीं। ये उठेंगे, अगर 24 करेंगे 24 सेकंड के अंदर 10, 20, 30, 40, मतलब 3 मिनट से ज़्यादा करना है। सिर्फ इसको डेली रूटीन है, ये प्रॉब्लम दोबारा नहीं आए। और ये हेडेक, इसकी प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसके लिए मैंने भी करना एक पुल का इम्पैक्ट आता है। 5 एक पुल कराओ। वो तो आती है। हाँ चल के आओ, मजा आया। चलो ये खाना पीना कर ली, सही चलेंगे। 3 days रहेगा, 48 hours बिल्कुल सही चलेंगे। बेटा यहाँ पैच लगा सभी तरह इधर
जान आ गई क्या हमारी भी आ गई है सेक्टर नहीं आएंगे आपको ना वो भी करेंगे कल 10 फुल करा है